जहान उर्दू के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीडियो में खुशामदीद। दोस्तों, एक माहिर नफ्सियात जब अपनी उम्र के आखिरी हिस्से में पहुंचे तो उसने फैसला किया कि अब वो अपनी ज़िंदगी के बाकी दिन सुकून से गुजारेंगे। उसको अमेरिका के एक इदारे ने जून और जुलाई के महीनों में एक पुरसुकून वादी में एक घर लेकर दिया और वो माहिर नफ्सियात वहाँ मुंतकिल हो गया। अब वो बड़े सुकून के साथ जैसा माहौल चाहता था वैसे ही माहौल में ज़िंदगी के दिन गुजारने लगा। वो सुकून से सोता, जब दिल करे उठता, शाम को घर के बाहर दरवाजे पर एक चाय के कप के साथ अखबार पढ़ता। जून और जुलाई के महीने अख्तिताम हुए तो एक दिन माहिर नफ्सियात सो रहा था कि अचानक 8-10 बच्चों के शोर की आवाज ने उसे जगा दिया। वो एक दूसरे से लड़ते, मजाक करते और शोर गुल के साथ स्कूल जा रहे थे। माहिर नफ्सियात ने उसे दरगुजर करके सो गया, पर अगले दिन फिर उसी शोर गुल ने उसे जगा दिया। दिन गुजरते गए और अब बच्चों का ये मामूल ही बन गया। वो सुबह शोर करते हुए स्कूल जाते और दोपहर को शोर करते हुए वापस आते, जिसकी वजह से माहिर नफ्सियात बेहद तंग आ गया। उसने सोचा, अगर मैं इन बच्चों से कहूँ कि बराए मेहरबानी शोर मत करें तो बच्चों को ये बात मजाक सी लगेगी और वो और ज्यादा शोर करेंगे। माहिर नफ्सियात सोचने लगा कि कैसे इस मुश्किल को हल किया जाए कि सांप भी मर जाए और लाठी भी न टूटे। इसने एक तदबीर सोचा और रात को जल्दी सो गया। सुबह सवेरे उठा और बच्चों के स्कूल जाने से पहले बाहर जाकर उनकी गुजरगाह में खड़ा हो गया। बच्चे अपने मामूल के मुताबिक वहाँ से गुजरते हुए उसके पास आए तो माहिर नफ्सियात ने चेहरे पर प्यारी सी मुस्कुराहट सजाए उन बच्चों को अपने पास बुलाया और उनसे कहा, बच्चे अपने मामूल के और उनसे कहा, बच्चों मुझे आपकी एक आदत इतनी पसंद है कि जिससे मेरे दिल को सुकून मिलता है, और वो जो आप जो हर रोज शोर करते हुए स्कूल जाते हो और शोर करते हुए स्कूल से वापस आते हो। बच्चों ने कहा, तो माहिर नफ्सियात ने कहा, मुझे डर है कि कहीं आप ये आदत खत्म न कर दो और मेरा सुकून चला जाए, इसलिए मैंने ये फैसला किया है कि इस शोर के एवज में आपको हर रोज $10 दूंगा। बस आप सबसे इल्तिजा है कि शोर करना बंद मत करें। बच्चों ने सोचा कि पहले मुफ्त में शोर करते थे, अब इसके बदले $10 भी मिल रहे हैं तो उन्हें इससे बढ़कर और क्या चाहिए। बच्चों ने इस पर फौरन रजामंदी जाहिर की। सौदा तय हो गया। अब बच्चे हर रोज पाबंदी वक्त के साथ शोर करते हुए आते और शोर करते हुए जाते। माहिर नफ्सियात भी मुस्कुराते चेहरे के साथ हर रोज $10 उनको थमा देते। जब काफी दिन गुजर गए तो एक दिन माहिर नफ्सियात सुबह सवेरे बच्चों के इंतजार में थे। जब बच्चे आ गए तो उसने उन्हें बुलाकर कहा कि मैं आप सबका कैसे शुक्रिया अदा करूं, आपने मेरे लिए इतना शोर किया। अब एक मुश्किल पेश आ गई है, वो ये कि अब मेरे पास आपको देने के लिए $10 नहीं है। क्या आप सिर्फ $1 में मेरे लिए शोर करेंगे? बच्चे इस बात पर राजी नहीं हुए कि वो $10 का सौदा सिर्फ $1 में तय करें और रोजाना $9 का नुकसान उठाएं। अब माहिर नफ्सियात और बच्चों में बहस छिड़ गई। माहिर नफ्सियात मामलात को गुस्से की तरफ ले गया। उसने बच्चों को डांटा और मुंह बनाते हुए अपने घर चला गया और बच्चे भी नाराज होकर चले गए। अब के बाद वो बड़े सुकून से सोने लगा, क्योंकि अब जब बच्चे सुबह उसके घर से गुजरते हैं तो एक दूसरे को कहते हैं कि खबरदार अब कोई शोर नहीं करेगा, क्योंकि अब वो हमें $10 नहीं देता। बस इसी तरह माहिर नफ्सियात ने अपनी महारत के जरिए मुश्किल का मुकाबला किया। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि हम किसी भी परेशानी को एक बेहतरीन तदबीर के साथ हल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर ये कहानी आपको पसंद आ जाए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, हमारी इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में इसके बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारे हर नए आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।